हाय गाइस, ये है अडोर 77 और इसकी लोकेशन डीएलएफ परिवाना के पास है। और इस पर जो कंस्ट्रक्शन अपडेट है वो दिखाने के लिए मैं लेके आया हूँ आज। और जिस किसी को 4 BHK में इंटरेस्ट है तो उसका रिन्यू लॉन्च हुआ है, तो उसमें आप प्री बुकिंग फ्रेश बुकिंग लगाने के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको बेस्ट रेट मिल जाएगा। ये साइट है 3 BHK के टावर्स में इतना काम हुआ है, देख लीजिए। आपको अच्छे से दिखा देता हूँ। तो इतना काम हुआ है। ये आज डेट है 5 नवंबर 2025। ये अपडेट है। फ्रेश बुकिंग के लिए इसी नंबर पे कांटेक्ट करें। थैंक यू सो मच। हैव अ नाइस डे।